कि दासी लई बुलाए और कहीं समझाए चली ने कजारी बॉक्स बंद और मेरे सैया को टेर के महल में दासी लाई। ए दासी लई बुलाई कहीं समझाई चली ने कजारी मेरे सैया को टेर के महल में दासी लाई। सोई चली बिटरिया रंग भवन से मस्कत जाके मधुरी भाषा और चटक चुनरिया लटकत जाके दिया दबते 500 जाए। एक कांसी चली गई रंगरी भवन से मस्कत जाके मधुरिया चाल और चटक चुनरिया है लटकती जावे और धोतिया दबती है 500 जाए। ए उमर को तचका कमर को लचका तचका लगे कमरी बलखाए और जा गई काशी पा गई काशी और दासी लगी थी बराबर जाए। ए हाथ जोड़ के तब दासी ने और राजा से डरी सुहारा और तुम्हें बुलाओ ठकुरानी ने सोने लगो हो तैयार और वाणी सुन के तब दासी की और राजा लगे भवन में जाए और आवत देखो तो पति अपने को सोई भैया पकड़ गयो। ए हाथ जोड़ी महारानी बोली है सासुल के राजकुमार और सियानी बिटिया घर में घूमे और जल्दी दियो के बहाने राम। एक कांटो साल झर प्रिया को गोद में साल सोने को और बिटिया शाल मात पिता को और जो मैके में करे बोले श्रृंगार। मेरे भैया आज महाराज महलों में